हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों के सामने सैमसंग की टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन इसका हीरो कोड के बारे में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को एंड तक देखते जाओ। जाते वक्त अच्छे लगे तो एक लाइक करके जाना। चैनल पर नए आए तो आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। हम आज 5 हीरो कोड के बारे में बताएंगे। आप लोग वीडियो को एंड तक देखते जाओ। जो 4C हीरो कोड रहता है, इसके लिए आप लोग क्या करना पड़ेगा। आप लोगों का टैप बंद है तो 4C आता है। जो आउटपुट मतलब इनपुट पानी का पाइप ब्लॉक है, इसलिए भी 4C हीरो कोड आता है। नंबर 1। नंबर 2 हीरो कोड DC हीरो कोड। मतलब DC हीरो कोड को ठीक करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा। फर्स्ट टाइम आप लोगों को डोर को देखना पड़ेगा, और PCB खराब होने से भी DC हीरो कोड आता है। और डोर का सेंसर, जो सेंसर होता है, ये खराब होने से भी DC हीरो कोड आता है। नंबर 2 वीडियो 5C हीरो कोड का मतलब आप लोगों का ड्रेन का पाइप है, ये ब्लॉक हो गया, इसलिए आप लोगों को वॉशिंग मशीन में 5C हीरो कोड आता है। नंबर 4 U6 हीरो कोड का मतलब आपका वॉशिंग मशीन मतलब अनबैलेंस है, अच्छी जगह से नहीं है, अनबैलेंस हो रहा है, इसलिए U6 हीरो कोड आता है। नंबर 5। आज के लिए इतना ही। मेरे वीडियो देखकर कुछ सीख गया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। हर दिन मेरे वीडियो देखने के लिए।